और कोई नहीं, मलिक साहब ही मेरे को आ रहे हैं मैं वीडियो में चुके पर बचा और तू लाई दी सब करे हो लाओ नजदीक करने ये ठीक है। हाँ ठीक है जी दाना, ये दाना ठीक चल सी ये लदा ये दाना कटो था ठीक है जी, ये दाना नहीं जी, ये दाना ठीक नहीं। देखो कोने पे भी लुकती है निकी जी वो सर वो निकल दाना उसमें से चीख मारी हो चीखा भी नहीं पकड़ना तो याद ये नहीं है और के साथ ये सबसे ना निकल फिर ये है ये वो निकिया ये छोटा है, बेबी दाना है जी, बेबी दाना। थोड़ा सा वास वो बची जाओ आप जाले में मछलियाँ जान मशहूर देना बचिया नस्लें की गाल नहीं होती है जालों की ये भर लंदी है माशाल्लाह दांत ठीक है ठीक ही लगता है ये निकल जाएगी कायदे ऐसा अंदर करो इधर इथे ही पानी में मोया तो है आया निकी जी पानी भी इस तरह छोड़ा करना ताकि कैमरे में जाए नहीं। हाँ नजर आ गई ज्यादा बड़े दिख रहे थे और भी कोई ना कोई होती निकी जी हो ऐसा भी छोड़ दो हाँ ठीक है ठीक है इसे ऐसे ही आया थी मेरा प्यारा ठीक है और थोड़ा दिला